हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। इस वीडियो हम देखेंगे टॉप 40 एमसीक्यूज फॉर आईसीएआर जेआरएफ एंड अदर एग्री कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। और टॉपिक है प्लांट मिनरल न्यूट्रिशन। लेट्स स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जिंक इज एसेंशियल फॉर, ऑप्शन बी इज करेक्ट, बायोसिंथेसिस ऑफ 3-IAA दैट इज इंडोल 3-एसिटिक एसिड। इट इज अ एक्सिन हॉर्मोन एंड जिंक इज एसेंशियल फॉर द प्रोडक्शन ऑफ दैट हॉर्मोन्स। क्वेश्चन नंबर सेकंड, क्लोरोसिस ऑकर्स व्हेन प्लांट्स आर ग्रोन इन, क्लोरोसिस ऑकर्स व्हेन प्लांट्स आर ग्रोन इन फेरस फ्री मीडियम। व्हेन देर इज फेरस डिफिशियंसी क्लोरोसिस विल बी ऑकर। क्वेश्चन नंबर थर्ड, विच ऑफ द फॉलोइंग एलिमेंट इज रिक्वायर्ड फॉर फोटोसिंथेसिक ऑक्सीजन रेवोल्यूशन, ऑप्शन डी इज करेक्ट, मैग्नीज इज रिक्वायर्ड फॉर फोटोसिंथेटिक ऑक्सीजन रेवोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर फोर, इंटरनल कॉर्क ऑफ एप्पल इज कॉज्ड बाय डिफिशियंसी ऑफ, ऑप्शन डी इज करेक्ट, ड्यू टू बोरॉन डिफिशियंसी इंटरनल कॉर्क ऑफ एप्पल इज कॉज्ड। क्वेश्चन नंबर फाइव, प्लांट रिक्वायर मैग्नीशियम फॉर, ऑप्शन सी इज करेक्ट, प्लांट रिक्वायर मैग्नीशियम फॉर क्लोरोफिल सिंथेसिस। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अबाउट 90% of every living organism is composed of 6 elements including carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen and remaining 2 elements are phosphorus and sulfur. Option A is correct. That is 6 elements are carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus and sulfur are 6 elements that contribute 90% of every living organisms. Question number 7, in root nodules of legumes, leg hemoglobin is important because, option B is correct, it act as oxygen scavenger. Leg hemoglobin act as oxygen scavenger, that is combine with oxygen and create anaerobic condition in nodules. For fixation of nitrogen is done with the help of enzyme nitrogenase, and which is function under anaerobic conditions, that is anaerobic condition is required for nitrogen fixation and it is done by leg hemoglobin. Question number 8, boron help in life cycle of plant for, option C is correct, boron helps in pollen tube germination. Question number 9, minerals useful in transcription and translation are manganese and magnesium, option C is correct, manganese and magnesium are minerals useful in transcription and translation. Question number 10, gold occurs as mineral element in one of the following plant, option C is correct, equisetum is a plant in which gold occurs as mineral element. Question number 11, bushy habit induced due to loss of apical dominance is due to deficiency of, option B is correct, due to potassium deficiency apical dominance is loss and bushy habit of plant is seen. Question number 12, boron and potassium are required for, option B is correct, boron and potassium are required for translocation of sugar in plant. Question number 13, sand drawn of tobacco is due to deficiency of, option A is correct, due to deficiency of magnesium sand drawn disease in tobacco occurs. Question number 14, hormone which is produced in the root cell by the rhizobium bacteria, rhizobium bacteria produce cytokinin in root nodules, root cells, that is option A is correct, cytokinin, hormone which is produced in root cell is cytokinin by rhizobium bacteria. Question number 15, micronutrients are, here second statement is correct, option B, micronutrients are as much important as macronutrients, that is macro and micronutrients are similarly important. Question number 16, node factors released by rhizobium, here option C is correct, both A and B, node factors released by rhizobium are oligosaccharides and they cause curling of root tips.
क्वेश्चन नंबर 17, द फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट ऑफ बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन इज, अमोनिया इज द फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट ऑफ बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन, ऑप्शन सी इज करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 18, एलिमेंट दैट इज रिक्वायर्ड फॉर फंक्शनिंग ऑफ अराउंड 40 प्लस एंजाइम्स, पोटेशियम इज एलिमेंट दैट इज रिक्वायर्ड फॉर फंक्शनिंग ऑफ मोर देन 40 प्लस एंजाइम्स। पोटेशियम एक्टिवेट्स द मच ऑफ एंजाइम्स इन रिक्वायर्ड कंडीशंस। क्वेश्चन नंबर 19, एसेंशियल माइक्रोन्यूट्रिएंट्स आर एब्सॉर्ब फ्रॉम सॉइल, ऑप्शन ए इज करेक्ट। एसेंशियल माइक्रोन्यूट्रिएंट्स सच एज एनपीके, सल्फर, कैल्शियम आर द एब्सॉर्ब फ्रॉम द सॉइल। क्वेश्चन नंबर 20, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रेस एलिमेंट, दैट इज माइक्रोन्यूट्रिएंट जिंक इज अ ट्रेस एलिमेंट हेयर, ऑप्शन बी इज करेक्ट। अदरवाइज 3 आर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, दैट इज मैग्नीशियम, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस आर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स एंड जिंक इज माइक्रोन्यूट्रिएंट। क्वेश्चन नंबर 21, फॉस्फोरस इज स्ट्रक्चरल एलिमेंट इन, ऑप्शन डी इज करेक्ट। न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड्स आर मेड अप ऑफ फॉस्फोरस, दैट इज फॉस्फोरस इज स्ट्रक्चरल एलिमेंट इन न्यूक्लियोटाइड, ऑप्शन डी इज करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 22, द मोस्ट इंपॉर्टेंट इंट्रासेलुलर कैटायन इज, पोटेशियम कैटायन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट इंट्रासेलुलर कैटायन। क्वेश्चन नंबर 23, विच एलिमेंट इज इसेंशियल फॉर ग्रोथ ऑफ रूट टिप, ऑप्शन डी इज करेक्ट। कैल्शियम, कैल्शियम स्टिमुलेट द डेवलपमेंट ऑफ रूट हेयर्स, ऑप्शन डी इज करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 24, प्लांट रिक्वायरिंग टू मेटाबॉलिक मिनरल्स फॉर क्लोरोफिल सिंथेसिस आर, फेरस एंड मैग्नीशियम आर टू मेटालिक मिनरल्स आर रिक्वायर्ड फॉर क्लोरोफिल सिंथेसिस, ऑप्शन बी इज करेक्ट। क्वेश्चन 25, विच एलिमेंट फॉर्म्स द पार्ट ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोफिल मॉलिक्यूल, मैग्नीशियम इज द एलिमेंट विच पार्ट ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोफिल मॉलिक्यूल, ऑप्शन सी इज करेक्ट। क्वेश्चन 26, इफ द क्लोरोफिल इज बर्न्ड विच एलिमेंट विल बी लेफ्ट, इफ द क्लोरोफिल इज बर्न्ड द मैग्नीशियम विल बी लेफ्ट, ऑप्शन बी इज करेक्ट। क्वेश्चन 27, विच माइक्रो एलिमेंट इज नीडेड फॉर फॉर्मेशन ऑफ बायोटिन, थायमिन एंड कोएंजाइम ए, ऑप्शन बी इज करेक्ट। सल्फर इज नीडेड फॉर फॉर्मेशन ऑफ बायोटिन, थायमिन एंड कोएंजाइम ए। क्वेश्चन 28, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ ट्रेस एलिमेंट, कैल्शियम इज नॉट ट्रेस एलिमेंट, इट इज अ मैक्रोन्यूट्रिएंट, अदरवाइज 3 आर बोरॉन, मैंगनीज एंड मोलिब्डेनियम आर ट्रेस एलिमेंट। क्वेश्चन नंबर 29, मोलिब्डेनम इज पार्ट ऑफ एंजाइम, ऑप्शन डी इज करेक्ट। मोलिब्डेनम इज पार्ट ऑफ एंजाइम नाइट्रोजनेज, मोलिब्डेनम एक्टिवेट द एंजाइम नाइट्रोजनेज एंड इन्वॉल्व इन नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म। क्वेश्चन नंबर 30, इन प्लांट्स अ कॉमन सिम्टम कॉज्ड बाय डिफिशियंसी ऑफ फॉस्फरस, पोटेशियम, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम इज, ऑप्शन डी इज करेक्ट। appearance of dead necrotic areas, that is necrosis in plants, a common symptom caused by deficiency of potassium, phosphorus, calcium and magnesium is necrosis, option D is correct. Question 31, most of the plants obtain or absorb nitrogen from the soil in the form of, most of the plants obtain nitrogen from the soil in the form of nitrates, option D is correct. Question 32, nitrates are converted into nitrogen by, option C is correct, denitrifying bacteria. Question 33, Azotobacter and Clostridium are nitrogen fixing bacteria and found in, option C is correct, free in soil. These are non-symbiotic nitrogen fixer, they are found in free in soil.
क्वेश्चन 34, विच वन इज नॉट रिलेटेड टू प्लांट ऐश. ऑप्शन सी इज करेक्ट, नाइट्रोजन, बिकॉज एट हीट अबाउट 600 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर नाइट्रोजन एग्जॉस्ट एंड देयर विल बी नो ट्रेस ऑफ नाइट्रोजन इन प्लांट ऐश. ऑप्शन सी इज करेक्ट. क्वेश्चन 35, मोस्ट यूजफुल न्यूट्रिएंट इन ट्रेस कंडीशन इज. ऑप्शन सी इज करेक्ट, पोटेशियम इज द मोस्ट यूजफुल न्यूट्रिएंट इन ट्रेस कंडीशन विच एक्टिवेट्स अबाउट 40 प्लस एंजाइम्स इन ट्रेस कंडीशन रिक्वायर्ड फॉर वेरियस मेटाबोलिज्म इन प्लांट, ऑल्सो नोन एज ट्रेस हॉर्मोन, सॉरी ट्रेस एलिमेंट. क्वेश्चन 36, सिलिकॉन इज एसेंशियल फॉर. ऑप्शन डी इज करेक्ट, राइस एंड मेज. सिलिकॉन इज एसेंशियल न्यूट्रिएंट फॉर बोथ राइस एंड मेज. क्वेश्चन 37, द न्यूट्रिएंट रिक्वायर्ड फॉर स्वीटनेस इन कैरेट इज. ऑप्शन ए इज करेक्ट, मोलिब्डेनम इज अ न्यूट्रिएंट रिक्वायर्ड फॉर स्वीटनेस इन कैरेट. क्वेश्चन 38, द न्यूट्रिएंट एलिमेंट एसेंशियल फॉर ऑस्मोरेगुलेशन इन प्लांट्स. सोडियम इज द न्यूट्रिएंट एलिमेंट एसेंशियल फॉर ऑस्मोरेगुलेशन इन प्लांट्स. ऑप्शन सी इज करेक्ट. क्वेश्चन 39, एसेंशियल एलिमेंट फॉर ड्रॉट टॉलरेंस इन शुगर बीट इज. ऑप्शन डी इज करेक्ट, सोडियम. सोडियम इज एसेंशियल एलिमेंट फॉर ड्रॉट टॉलरेंस इन शुगर बीट. ऑल्सो शुगर बीट इज इंडिकेटर प्लांट फॉर सोडियम. क्वेश्चन 40, इन लेग्यूम्स नूडल्स अराइज इन प्लेस ऑफ. हेयर ऑप्शन ए इज करेक्ट, इन लेग्यूम्स नूडल्स अराइजेस इन प्लेस ऑफ लेटरल रूट्स. थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग वीडियो. प्लीज सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल फॉर मोर वीडियोज. थैंक यू.